YouTube an informative channel. على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم درود شریف پڑھ دیجیے. الحمدللہ ہماری خانقاہ میں مجلس ذکر سے منسلک گفتگو کے حوالے سے جو ہمارا موضوع چل رہا ہے وہ طہارت کا ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے باطن کو بھی ہمارے ظاہر کو بھی پاک فرمائے, اور اللہ تعالیٰ پاکی اختیار کرنے والوں سے محبت فرماتے ہیں. ہم گناہگاروں کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل فرمائے. پچھلی نشست میں وضو سے متعلق کچھ مسائل آپ کی خدمت میں عرض کیے گئے تھے. ہمارے کرم فرما ہیں, انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ وضو کی ترتیب کو بھی بیان کر دیا جائے, یعنی وضو از اول تا آخر کیسے کیا جائے اس کو قدر تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا جائے تاکہ ہمیں مزید آسانی ہو. یہ ان کی محبت ہے, ورنہ ضرورت تو ہم سب کی ہے. اور سنن مبارکہ کی خوبی یہ ہے کہ جتنی بار بھی ان کا تذکرہ ہو تو وہ اس خوشبو کی طرح ہیں کہ جتنا استعمال کریں اس کی خوشبو میں اور اضافہ ہوتا جاتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت کی محبت سے, آپ کی سنتوں کی محبت سے معطر فرمائے, اور یہ محبت ہی ایک آسرا ہے کہ جس کی بنا پر دارین میں کامیابی کی یقین کی حد تک امید ہے. احادیث مبارکہ کی روشنی میں اہل علم نے جو وضو کی ترتیب بیان فرمائی ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ جب کوئی شخص وضو کرنا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وضو کرنے سے پہلے وہ نیت کرے. جیسا کہ عرض کیا گیا تھا کہ یہ نیت کرنا فرض نہیں ہے لیکن سنت ہے. اور نیت کیا کرے, نیت کے اندر مختلف قسم کے مفاہیم ہو سکتے ہیں. سب سے بہتر اور جامع مفہوم یہ ہے کہ یہ نیت کرے کہ میں پاکی حاصل کرنا چاہتا ہوں. اس میں وہ سارے کے سارے جو مفاہیم ہیں وہ شامل ہو جائیں گے. سب سے پہلے نیت کرے, اور نیت کرنے کے بعد اللہ کا نام لے. حدیث شریف میں اس حوالے سے مختلف الفاظ بیان کیے گئے. ان الفاظ کی روشنی میں کوئی شخص خالی بسم اللہ کہہ دے, الحمدللہ کہہ دے, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لے, یہ سارے کے سارے اللہ تعالیٰ کے نام کے مفہوم میں شامل ہیں. اور جو کہا گیا ہے کہ وضو کے شروع میں اللہ کا نام لیا جائے
वो सुन्नत मुबारका इनमें से किसी भी जुमले या लफ्ज़ के अदा करने से पूरी हो जाएगी। बहरहाल चूंकि बहुत ही आसान अल्फाज हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अल्हम्दुलिल्लाह सभी को मालूम है, तो नियत करने के बाद बिस्मिल्लाह पढ़े और वुज़ू का आगाज दोनों हाथों के धोने से करें। दोनों हाथ कलाइयों तक गट्टों तक इनको धोया जाए और अच्छी तरह में इनको 3 मरतबा धोएं। उसके बाद 3 मरतबा कुल्ली करें, हर दफ़ा नया पानी लें और 3 मरतबा कुल्ली करें, फिर 3 मरतबा मिसवाक करें। ये मिसवाक जैसा कि पिछली नशिस्त में इजाफी ताकीद और एहतमाम के साथ इस मज़मून को बयान किया गया, ये अहम तरीन हिस्सा है वुज़ू का और अहम तरीन सुन्नत है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब भी जिब्रील मेरे पास आए वो मुझे मिसवाक की ताकीद करते रहे। तो जब जब वो ताकीद करते रहे, जाहिर है कि वो ताकीद उनकी अपनी ज़ात की तरफ से नहीं थी, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से थी। और नबी जो होता है वो सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मुती हुआ करता है, और सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने बड़े हैं उतने ही ज़्यादा अल्लाह ताला के मुती हैं। तो जब जब वो पैगाम आता रहा तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद आली का हासिल यह है कि मैं पहले से बढ़कर मिसवाक का अहतमाम करता रहा। फरमाते हैं कि मुझे अंदेशा हुआ कि कहीं ऐसा ना हो कि मिसवाक की कसरत से मैं अपने मसूड़े छील ना लूँ कहीं। तो मिसवाक की अहमियत का अंदाज़ा इससे किया जा सकता है। और वो तो क्या कहने, जो हदीस शरीफ में बयान किया गया, मिसवाक के 2 फ़ायदे बयान किए, एक ज़ाहिरी और एक बातनी। फरमाया कि मिसवाक से मुंह पाक होता है और रब राजी होता है। तो फिर क्या पीछे रह जाता है। और हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तो जो मिसवाक के हवाले से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल शरीफ बताती हैं तो उसमें तो बहुत ज़्यादा अहतमाम महसूस होता है। और इसमें दिलचस्प बात यह है कि हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को एक सआदत और एक मकाम हासिल है, वो ये है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिसवाक की ज़रूरत पेश आती तो हज़रत सैयदा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने दांतों से मिसवाक चबा कर तैयार करके सरकार अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आली में पेश करते हैं। इससे भी हज़रत सैयदा के मकाम का आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि अल्लाह ताला ने कितना बुलंद मकाम अता फरमाया। और ये भी कंदे मुकर्रर के तौर पे अर्ज़ करता हूँ कि अहले इल्म फरमाते हैं कि मिसवाक के बहुत से फ़ायदे हैं। उन फ़ायदों में से एक फ़ायदा ये है कि जो शख्स मिसवाक का अहतमाम करता है उसको मरते वक्त कलमा नसीब होता है। अल्लाह ताला आफियत के साथ पाकीज़ा ज़िंदगी सुनन मुबारका से मोहब्बत और अहतमाम वाली ज़िंदगी अता फरमाएँ, और उनकी मशीयत में जब हमारा वक्त पूरा हो तो अपने करम से हम सबका खात्मा ईमान पर फरमाएँ। तो सबसे पहले नियत करें और उसके बाद बिस्मिल्लाह पढ़ें, फिर दोनों हाथों को 3 मरतबा धोएं और फिर 3 मरतबा कुल्ली करें और फिर 3 मरतबा मिसवाक करें और उसके बाद 3 मरतबा नाक में पानी डालकर बाएं हाथ की छोटी उंगली से नाक के अंदरूनी हिस्से को साफ करके उसको अच्छी तरह में झाड़ें, अच्छी तरह में साफ करें। ये अमल भी 3 मरतबा करना है और हर बार नया पानी लेना है। उसके बाद चेहरे को धोएं, और चेहरे को धोने का मतलब ये है कि पेशानी के बालों से लेकर ठोड़ी के नीचे तक और एक कान की लौ से दूसरे कान की लौ तक, इसके दरमियान में चेहरे का जितना हिस्सा है इस सब को धोना है, और इस तरह से धोना है कि एक बाल के बराबर भी जगह खुश्क न रहे, और ये अमल भी 3 बार करना है।
जिन हजरात को अल्लाह ताला ने इजाफी सआदत बख्शी है और सुन्नत मुबारका से चेहरे उनके मुजय्यन और मुनव्वर हैं, वो जो बहुत सी नेमतें और बहुत सी फजीलतें हदीस मुबारका में हैं उन पर यकीन के साथ इस पर बजा तौर पर वो मुसर्रत और फ़ख्र का इजहार करें। फ़ख्र का मतलब ये हो कि जिस तरह कोई दुनियादार कोई दुनियावी किसी मनसब या किसी मादी दौलत की बिना पे खुशी का इजहार करता है, तो मोमिन सुन्नत मुबारका के हासिल होने पर उस तरह से खुशी का इजहार करें, उससे बढ़कर खुशी का इजहार करें। आपकी खिदमत में एक मौके पे अर्ज किया गया कि नज़र आने वाली सुन्नतों में वाहिद सुन्नत है जो इंसान के साथ कब्र में जाती है। और हदीस पाक में है कि मन अहया सुन्नती इंद फसादी उम्मती फलहु अजरु मिअति शहीद, और कमा काल अलैहि सलातु वस्सलाम कि जिस शख्स ने फितने के ज़माने में मेरी एक सुन्नत को मजबूती से इख्तियार किया उसके लिए 100 शहीदों का अजर है। तो जिस शख्स को अल्लाह ने तौफीक बख्शी है कि वह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में माहौल मुआशरे और लोगों के मनफी अंदाज और अल्फाज की परवाह किए बगैर इस सुन्नत मुबारका को अपने चेहरे पर सजाए हुए है, उसे चाहिए कि फिर वुज़ू के दौरान वो दाढ़ी को तर करे और तर करने के बाद दाढ़ी का खिलाल भी करे। ठीक है। उसके बाद दोनों हाथ कोहनियों समेत धोने हैं, पहले दायां हाथ धोएंगे और फिर बायां हाथ, और इसका ख्याल रहे कि कोहनियां खुश्क न रहें। कोहनियों को अच्छी तरह में धोने के बाद ये जो धोने वाले आज़ा हैं इनको धोने के साथ साथ मलना भी है, ये भी आदाब में से हैं। तो दोनों हाथों को अच्छी तरह में धोने के बाद कोहनियां खुश्क न रहें और कोहनियां गीली हो जाएं, इस बात की तसल्ली के लिए इजाफी तौर पर हाथ फेर कर अपने आप को मुतमईन कर लें। दोनों हाथों को धोने के बाद फिर उंगलियों का खिलाल भी कर लें। उंगलियों का खिलाल करना भी सुन्नत है। उंगलियों के खिलाल की दो सूरतें अहले इल्म ने बयान फरमाई हैं। एक तो ये कि दोनों हाथों की उंगलियां एक दूसरे में दाखिल करके हिला के इस बात की तसल्ली कर लें कि उंगलियों की माबैन जो जगह है वो खुश्क ना रह गई हो और वो गीली हो जाए। और दूसरी शक्ल ये है कि पहले सीधे हाथ के ऊपर अपना बायां हाथ रखे और उसकी पुश्त पे हाथ रखे और उंगलियों के अंदर उंगलियां डालकर उसको ऊपर की जानिब खींच लें, फिर इसी अमल को दूसरे हाथ पर भी इख्तियार करें। बाज़ अहले इल्म ने उंगलियों के खिलाल को बिल्कुल शुरू में बयान किया है कि जब शुरू में हाथ धोएं तब खिलाल कर लें, और बाज़ अहले इल्म ने इसकी जो इसका मकाम और इसकी तरतीब है वो दोनों कोहनियों के बाद बयान फरमाई है और इसी को तरजीह दी गई है। उसके बाद सर का मसह करें। सर के मसह का तरीक़ा ये है कि दोनों थोड़ा सा पानी लें और दोनों हाथों को थर करके अपने सर के आगाज़ से यानी पेशानी से जहाँ से बाल शुरू होते हैं वहाँ से अपने दोनों हाथों को इस तरह से रखें कि सर के वस्त से ये जो दोनों उंगलियों के किनारे हैं ये यूँ समझें कि बिल्कुल बालों के दरमियान में हो, और इस तरह से दोनों हाथों को खींचते हुए पीछे की जानिब ले जाएं। और फिर वापसी में जो हथेलियाँ हैं वो अतराफ में सर का जो हिस्सा रह गया था उस पर रखते हुए वापस उसको ले आए ताकि पूरे सर का मसा हो जाए। फिर उसके बाद जो उंगली है उस उंगली से कान का मसा करें और जो अंगूठा है उससे कान के पिछले हिस्से का मसा करें, और जो हाथों की पुश्त है उससे गर्दन का उससे पीछे गर्दन का मसा करें, लेकिन इस तरह के सिर्फ गर्दन पर ही हाथ फेरे, गले तक आगे तक ना आए। गले का मसा करना ये सुन्नत नहीं है, गर्दन का मसा करना इसी पर इक्तफा करें।
यहाँ पे भी ध्यान में रखें कि गर्दन और कान के मसले के लिए नया पानी लेने की जरूरत नहीं है, वही जो पानी की बाकियात मौजूद हैं उसी से वो मसा करें। उसके बाद फिर दोनों पांव धोने हैं, पहले दायां पांव धोना है और 3 बार धोना है, और धोने का आगाज उंगलियों के सिरे से करना है, और फिर बायां पांव 3 बार धोना है। इसी धोने के दौरान उंगलियों के पांव का खिलाल भी करना है। उसका तरीका यह है कि जब दायां पांव धोएं तो बाएं हाथ की छोटी उंगली से दाएं पांव की छोटी उंगली से खिलाल करना शुरू करें, छोटी उंगली से चलते हुए अंगूठे तक जो उंगलियों के दरमियान में जो खला है इसका खिलाल करें। फिर जब बायां पांव धोएं तो फिर अंगूठे से शुरू करते हुए छोटी उंगली तक खिलाल करता हुआ वो चलाए, और फिर इस तरह से अपने वुजू को मुकम्मल किया जाए। वुजू करने के बाद फिर वो जो दुआएं आपकी खिदमत में अर्ज की गई थी उनका एहतमाम करें, और उस लज्जत को महसूस करें कि इतना आसान अमल है, इसके नतीजे में अल्लाह ताला ने पाकी भी अता फरमाई, और इसके नतीजे में मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसके बाद जो शख्स ये दुआ पढ़ेगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह, और एक रवायत में कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह, اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين, ये दुआ पढ़ेगा अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजों को खोल देंगे जिससे चाहे वो जन्नत में दाखिल हो जाए। मोमिन जब अपने नबी से मोहब्बत करता है तो फिर उसको किसी दलील की ज़रूरत नहीं होती, बस इतना उसे पूछना होता है कि सरकार ने फरमाया है। फिर जब मोहब्बत होती जाती है फिर वो अपने मन की आंखों से जन्नत के 8 दरवाजे खुले देखता है। इस तरतीब पर वुज़ू का एहतमाम किया जाए। अल्लाह ताला की रहमत, जैसे अल्लाह की ज़ात बढ़ी वैसे उसकी रहमत बढ़ी। अब इससे बढ़ के क्या मिसाल होगी कि अभी इबादत शुरू नहीं हुई, इबादत की तैयारी हो रही है कि जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए गए, और इबादत की तैयारी का आलम यह है कि हर हर मरहले पे हौसला अफजाई क्या कमाल दर्जे की है। हाथ धोए तो फरमाया कि नाखून के नीचे तक से गुनाह निकल गए, चेहरा धोया तो चेहरे के यहाँ तक के ये जो पलके हैं इनके नीचे तक से गुनाह निकल गए। तो इस तरह से हौसला अफजाई और इस तरह से इनामात और इकराम का सिलसिला है। तो मोमिन के लिए तो अपने रब और अपने रसूल की मोहब्बत में जो सरशारी है वो तो 24 घंटे, चूँकि अब्दियत कहते ही इसको है कि जो अपने रब का 24 घंटे का गुलाम हो, तो 24 घंटे ये कैफियत हो कि अल्लाह पाक दे रहे हैं और बंदा ले रहा है। अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको सच्चा और सुच्चा ईमान नसीब फरमाए। उन्होंने हमारे जो साथी उन्होंने फरमाया कि गुस्ल की तरतीब को भी अमलन बयान कर दिया जाए। तो गुस्ल की तरतीब ये है कि जब किसी शख्स को गुस्ल करना हो और गुस्ल ज़रूरी हो तो पहले अपने बदन से गंदगी को दूर कर लें, और उसके बाद इसी तरतीब से वुज़ू करें जैसा कि अभी नमाज के लिए वुज़ू बताया गया। इसमें थोड़ा सा इजाफा ये करना है कि जब कुल्ली करें तो कुल्ली अच्छी तरह में करें, थोड़ा सा मुबालगा करें कि हलक तक पानी पहुँचाए, और जब नाक में पानी डालें तो उसमें भी थोड़ा सा मुबालगा करें, नरम हड्डी तक पानी पहुंचाए। बाकी सारे का सारा वुजू वही है जैसा कि आपकी खिदमत में अर्ज़ किया गया। अलबत्त अगर ऐसी जगह पे वुजू कर रहा है कोई शख्स के जहाँ पे पानी की निकासी इतनी बेहतर नहीं है और पानी जमा होने का अंदेशा है, तो अहले इल्म फरमाते हैं कि पूरा वुजू करें लेकिन पाँव के धोने के मरहले को मौखर कर दे। जब वो गुसल से फारिग हो जाए तो फिर अलहदा हट करके ऐसी जगह पे, यानी करीब में ऐसी जगह पे जहाँ से पानी निकल सकता हो वहाँ पे अपने पाँव को धोए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आजकल जो सहूलतें अल्लाह पाक ने अता फरमाई हैं वो अमूमन ऐसी हैं कि पानी निकल जाता है, ऐसी सूरत में मुकम्मल वुजू करें। मुकम्मल वुजू करने के बाद फिर वो अपने पूरे बदन पर पानी बहाए, पहले 3 मरतबा दाएँ कंधे पर, फिर 3 मरतबा बाएं कंधे पर, और फिर 3 मरतबा अपने सर पर,
और पूरे जिस्म का को गीला करने का, पूरे जिस्म पे पानी बहाने का इस तरह से अहतमाम करें कि एक बाल के बराबर भी जगह खुश्क न रहे। इस तरतीब से गुस्ल करेगा कोई शख्स तो वो अल्लाह ताला के यहाँ पाक शुमार होगा। अगर इस तरतीब से नहीं करेगा तो कुछ भी कर लें, साफ तो हो जाएगा ज़ाहरी तौर पर लेकिन हकीकी तौर पर पाक नहीं होगा। किसी शख्स को पाकी की ज़रूरत है और वो पाकी चाहे छोटी नापाकी पेश आने की सूरत में हो या बड़ी नापाकी पेश आने की सूरत में हो, यानी गुस्ल करना हो या वुजू करना हो, लेकिन सूरत हाल ये है कि वो शख्स पानी के इस्तेमाल पर कादिर ना हो। पानी के इस्तेमाल पर कादिर ना होने का मतलब ये है कि पानी मुयस्सर ना हो और करीब में भी पानी मिलने का इम्कान ना हो, यहाँ तक कि वो पूरा एक तरह से कोशिश करे किसी तरह से पता चला है लेकिन उसका गालिब गुमान ये हो कि एक मील तक मुझे पानी मुयस्सर नहीं होगा, या ये कि पानी तो मौजूद है लेकिन ये बीमार है और इसकी बीमारी के बढ़ने का अंदेशा है, या ये कि बीमार तो नहीं है लेकिन पानी की ठंडक की बिना पर गालिब गुमान ये है कि अगर मैंने इस्तेमाल किया या किसी और वजह से अगर मैंने इस्तेमाल किया तो मैं बीमार हो जाऊंगा और शदीद किस्म की बीमारी जो है वो मुझे तकलीफ देगी, या यह है कि पानी तो मौजूद है लेकिन किसी और वजह से पानी तक इसकी रसाई मुमकिन नहीं है। खुलासा ये कि पानी के इस्तेमाल पर कोई शख्स हकीकी मानों में कादिर ना हो। पानी के इस्तेमाल से मैं बीमार हो जाऊंगा या मेरी बीमारी बढ़ जाएगी, इसके लिए गालिब गुमान शर्त है ऐसा कि जैसा कि 100% यकीन हो के बीमार हो जाएगा। ऐसा नहीं कि महज ज़रा से ठंडक महसूस हुई और ये, जैसे आजकल के बहुत से लोग वो किसी डॉक्टर ने कह दिया कि आप बैठकर नमाज पढ़ें, कुर्सी पे बैठकर नमाज पढ़ें, तो बस वो डॉक्टर के कहने को उसने हर पे आखिर समझ लिया और कुर्सी पे बैठकर नमाज पढ़ने लगा। मस्जिद में कुर्सियों की भरमार शुरू हो गई है। तो अच्छी तरह में जहन में रखें कि नमाज में क़याम फ़र्ज़ है और आदमी जब तक क़याम करने पे कादिर हो तो उसके ज़िम्मे जो क़याम है वो लाजिम है। अगर वो क़याम को इख्तियार नहीं करेगा, महज डॉक्टर के कहने पर उसने कुर्सी पे बैठ के नमाज पढ़ना शुरू कर दी तो उसकी नमाज नहीं होगी। तो बहुत से लोगों को देखा गया है कि बज़ाहिर उतनी मशक्क़त में नहीं होते या उतनी तकलीफ़ नहीं होती, महज एक बहाना चाहिए होता है। ये बहुत ही खसारे की बात है। इसी तरह वाक़ेतन और सबसे अहम तरीन बात यह है कि इस कैफियत के मौके पर खुदा खौफी का एहसास हो, अपनी आखिरत का एहसास हो। अगर अपनी आखिरत का एहसास हो तो फिर वो 10 दफ़ा सोचेगा जो मैं करने जा रहा हूँ। और हदीस शरीफ में है कि अल इस्म माहा कफी कल्बिक, गुनाह वह है जो तेरे दिल में खटके। इंसान को पता चल जाता है कि मैं क्या कर रहा हूँ। तो ऐसी सूरत में कि जब वाकईतन ये अंदेशा हो कि पानी उसके लिए हलाकत का बायस होगा या तकलीफ़ में इजाफे का बायस होगा, तो फिर उस सूरत में शरीयत मुतहरा ने उसके लिए मुतबादिल की भी इजाज़त दी है, जिसके हवाले से मैं भी अर्ज़ करता हूँ। मैं भी अर्ज़ करता हूँ कि किसी शख्स को वज़ू की हाजत हो या गुसल की हाजत हो और वह पानी के इस्तेमाल पर कादिर ना हो तो ऐसे शख्स को नमाज माफ़ नहीं है। उस पर लाजिम है कि वो नमाज की अदायगी करे और पाकी इख्तियार करके करे।